हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर हमारे इंस्टाग्राम की जो स्टोरी पे जो है वॉइस नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, या फिर हम अपनी इंस्टाग्राम से जो है कोई भी रील या वीडियो डाउनलोड कर रहे हैं और उसका जो है साउंड प्ले नहीं हो रहा है। दोस्तों, जैसे हम अपनी गैलरी में सेव करते हैं तो उसका साउंड जो है प्ले नहीं होता, या फिर अगर हम अपनी स्टोरी पे कोई भी रील या इंस्टाग्राम स्टोरी लगाते हैं तो दोस्तों हमारी स्टोरी पे जो है वो वीडियो तो प्ले होता है बट उसका जो है साउंड ही नहीं आता। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ कि आप इसका सोल्यूशन कैसे कर सकते हो। इसका जो है 100% आपको मैं सोल्यूशन बताऊंगा कि आपका जो है प्रॉब्लम 101% सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों उसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना, तभी आपको वीडियो समझ में आएगा। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में लॉग इन ही हूँ। तो यहाँ पे कोई भी एक रील अगर मैं अपनी स्टोरी पे लगाता हूँ ना दोस्तों, तो वहाँ पे जो है उसका साउंड नहीं आता, उसके अंदर जो म्यूजिक है वो प्ले नहीं होता। तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें सिंपली चले जाना अपने प्रोफाइल के मेन पेज पे। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं अपने प्रोफाइल के मेन पेज पे आ चुका हूँ। तो वहाँ पे जो ऊपर आपको 3 लाइंस दिख रहे हैं, सिंपली उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे हमें सेटिंग का एक ऑप्शन आ जाएगा, सेटिंग के ऑप्शन में चले जाना है दोस्तों। यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। तो नीचे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा हेल्प का, सिंपली हमें हेल्प में चले जाना है। यहाँ पे हमें क्या करना है, पहला ही एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, उस पर सिंपली हमें क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ना दोस्तों तो कुछ ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। तो नीचे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, सिंपली हमें उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे थोड़ी सी लोडिंग लेगा तो हमें वेट कर लेना है दोस्तों। फिर यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे आप चाहिए तो स्क्रीनशॉट लगा सकते हो, बट जो हमारा प्रॉब्लम है उसमें है जो साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे हम किसी तरह का कोई स्क्रीनशॉट नहीं लगा सकते। अगर आपका कोई ऐसा प्रॉब्लम है ना जिसके अंदर आप दिखा सकते हो स्क्रीनशॉट के जरिए कि इसमें ये प्रॉब्लम है, तो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगा दीजिए। पर हमारा जो प्रॉब्लम है ना उसके अंदर जो है साउंड नहीं आ रहा, तो उसे हम स्क्रीनशॉट में नहीं बता सकते। तो सिंपली हमें यहाँ पे क्या करना है, डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है ना, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे हमें सिंपली लिखना है नो साउंड इन माई स्टोरी, नो साउंड इन माई स्टोरी वीडियो। इसके ऊपर आपको नो साउंड इन माई स्टोरी वीडियो डाल देना है और सिंपली यहाँ पे हमें ऊपर जो ऑप्शन दिख रहा है ना सबमिट का, उस पर सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे हम सबमिट पे क्लिक करेंगे टर्न ऑन शेक कर देना है। यहाँ पे जो आएगा इस तरह का ऑप्शन, तो नॉट नाउ कर देना है दोस्तों। जैसे आप यहाँ पे नॉट नाउ करेंगे ना तो आपका जो है रिक्वेस्ट सेंड हो जाएगी दोस्तों विद इन 24 आवर्स, यानी 24 घंटे के अंदर। नॉर्मली इनका जो है 48 आवर्स का टाइम है, लेकिन 24 घंटे के अंदर ही जो है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। आपकी वीडियो पे या फिर आपकी स्टोरी पे जो है साउंड आने लगेगा। जैसे आप कोई इंस्टाग्राम से रील डाउनलोड करके अपनी स्टोरी पे लगाओगे ना तो उस पर साउंड जो है प्ले होने लगेगा दोस्तों। तो होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।